बच्चों, मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लाया हूँ, तुम इनसे खेलो, मुझे थोड़ा मार्केट जाना है। बच्चों, तुम्हारे पास इतनी सारी चीजें कहाँ से आईं? मम्मी, ये चीजें तो हमें एक अंकल ने गिफ्ट में दी हैं। मुझे कुछ तो गड़बड़ लगती है। पुलिस अंकल, जल्दी आओ, मेरे बच्चों को किसी ने गिफ्ट दी है। बच्चों, जल्दी से इन सभी को नीचे फेंक दो। बच्चों, इनके अंदर तो बॉम्ब था, मैं अभी उस साले को पकड़ के लाता हूँ। बच्चों, क्या यही वो अंकल था जिसने तुम्हें गिफ्ट दिए थे? हाँ पुलिस अंकल, यही वो अंकल था। अबे साले, जल्दी बता तू कौन है, नहीं तो गोली से उड़ा दूंगा। मैं एक किडनैपर हूँ, जल्दी अपनी बंदूक नीचे फेंक, नहीं तो मैं इस बच्चे की गर्दन उड़ा दूंगा। बच्चे को कुछ मत करना, मैं बंदूक नीचे फेंकता हूँ। अब मैं इन बच्चों को किडनैप करके ले जाता हूँ। बच्चों, हमें किसी अनजान व्यक्ति से कोई भी चीज नहीं लेनी चाहिए।